इतनी प्यारी बतख है, वाह। ओ, ये तो आवाज ही करती है, वाह। लेकिन इसके बच्चे कहाँ, ये तो अकेली है। और ये देखो, ये क्या है, ये गाय है। गाय कहीं जा रही है। चलो चलो गाय को खाना खिलाते हैं, गाय को खाना। चलो गाय, अब इसमें खाना खा लो, ठीक है। तो खाना खा लो इसमें, यहीं पे रहना, ठीक है, ओके। ये क्या, ये तो बतख के बच्चे दिखते हैं। वो कितना क्यूट बच्चा है। और ये क्या, ये भी क्यूट बच्चा है। ये भी 2 बच्चे हैं। ओ ये क्या, एक और बच्चा है। 3 बच्चे हैं बतख के। ओ ये क्या, ये तो डायनासोर के पास में खड़े हैं। ओ जल्दी से भागो, ये नहीं तो डायनासोर को खाने लगेगा। ओ देखो देखो, डायनासोर खाने लगा, देखो। ओ ये क्या, चलो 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 जल्दी से, हमें इसको डायनासोर को मारना पड़ेगा पहले। एक प्यारा सा बेबी है और इसकी गन है, देखो कितनी प्यारी गन है। लो इससे हम अपनी गन उधार ले लेते हैं। बेबी हम आपकी गन ले रहे हैं, डायनासोर के बच्चों को हमें बचाना है। हमें बतख के बच्चे को, चलो 1 2 3 स्टार्ट। वो ये तो नहीं लगा, मिस। 1 2 3 स्टार्ट। ओ नहीं गिरा, ओ गिर गया, ये। अब इस बच्चे को बचाते हैं, चलो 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 चलो, आओ इसको बचाते हैं, इसको भी बचाओ, इसको बचा लो। चलो चलो, देखो देखो बतख हमारी खुश हो गई। ओ वाह। तो ये क्या, ये तो एक बेबी है, कितना प्यारा सा बेबी है। तो टकला बेबी है, टकला। इसको चलो सही करते हैं इसको। इसकी कैप कहाँ है, इसकी कैप ये है, कैप लगा दो चलो। वाह कितना क्यूट सा बेबी। ओ गिर गया, नहीं नहीं नहीं, मत गिरो मत गिरो, यहीं पे रहो। टकला बेबी है, इसकी कैप उठा लो, कैप लगा दो इसको। ओ वाह, ये तो कितना सुंदर बेबी लग रहा है, वाह।